ये तस्वीरें हैं तुर्की और सीरिया में हुए जबरदस्त भूकंप की। इस शक्तिशाली भूकंप में भयंकर तबाही मचाई है। रिक्टर स्केल पर भूकंप की तीव्रता 7.8 नापी गई। जिस वक्त भूकंप आया उस वक्त लोग अपने घरों में चैन की नींद सो रहे थे। भूकंप की वजह से अब तक 1900 से अधिक लोगों की मौत की खबर आ चुकी है। कई इमारतें भी मलबे में तब्दील हो गई है। भूकंप कितना जोरदार था इसका अंदाजा इससे लगा लीजिए कि इसके झटके साइप्रस और मिस्र तक महसूस किए गए। ये देश के इतिहास के सबसे बड़े भूकंप में से एक था। इससे जान और माल का बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। इस बीच भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निर्देश पर भारत सरकार ने भूकंप प्रभावित तुर्की की मदद भेजने का फैसला किया है।